नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हेल्दी ज्ञान यूट्यूब चैनल में। यहाँ पे हम हर रोज़ हेल्थ से रिलेटेड कुछ अच्छी बातें करते हैं। आज का टॉपिक है गीली खांसी का घरेलू उपाय, यानी कि वेट कफ होम रेमेडीज़। गीली खांसी के प्रभावी घरेलू उपाय आपको इस परेशानी से निजात दिला सकते हैं। खांसी आना कोई गंभीर स्वास्थ्य समस्या नहीं, बल्कि हमारे शरीर की कार्य प्रणाली का एक हिस्सा है। लेकिन लंबे समय तक चलने वाली खांसी परेशानी का कारण बन सकती है। गीली खांसी के लक्षणों में खांसी के साथ कफ या बलगम का आना शामिल है। खांसी में बलगम पैदा होने पर बलगम को रोकने या बंद करने वाली दवाई नहीं ले तो बेहतर है। इसकी बजाय कुछ ऐसे घरेलू उपाय आपको अपनाने चाहिए जिससे बलगम पतला होकर सहज ही बाहर निकल जाए। यहाँ पे इस वीडियो में हम गीली खांसी के घरेलू उपाय से संबंधित आपको जानकारी देंगे, जिसका उपयोग कर आप जल्दी ही इससे छुटकारा पा सकते हैं। आइए जानते हैं किस प्रकार आप प्राकृतिक और घरेलू उपचार अपनाकर गीली खांसी से निजात पा सकते हैं। गीली खांसी लगभग हमेशा एक वायरस या जीवाणु संक्रमण का संकेत है, खासकर बच्चों में। जब आपको ऊपरी श्वसन संक्रमण होता है, जैसे सर्दी या फ्लू, तो आपका शरीर सामान्य से अधिक बलगम पैदा करता है। आपकी नाक में आप इस बलगम को देख सकते हैं, लेकिन जब यह आपकी छाती में बनता है तो इसे कफ कहा जाता है। जब कफ आपके सीने में जमा हो जाता है तो सांस लेने में आपको मुश्किल हो सकती है। आपको रात में अधिक खांसी आ सकती है, लेकिन लेटते ही कफ आपके गले के पीछे जमा हो जाता है। हालांकि यह नींद को बाधित कर सकती है, लेकिन आमतौर पर गीली खांसी होने पर चिंता की कोई बात नहीं है। वायरस पूरी तरह से हटने में समय लेते हैं, इसलिए आपकी खांसी कई हफ्तों तक रह सकती है, लेकिन यह आमतौर पर उपचार के बिना ही ठीक हो जाती है। आइए जानें गीली खांसी के घरेलू उपाय। आपको गीली खांसी आमतौर पर प्रमुख रूप से बैक्टीरिया या फिर वायरस के कारण हो सकती है। गीली खांसी या कफ वाली खांसी सामान्य होती है, लेकिन यदि यह लंबे समय तक बनी रहती है तो गंभीर समस्याएं पैदा कर सकती है। सामान्य रूप से गीली खांसी के दौरान बहुत अधिक कफ निकलता है। इससे छुटकारा पाने के लिए आइए जानते हैं किस प्रकार के प्राकृतिक उपचार को अपनाया जाए। पहला उपाय है सरसों के बीज। सरसों के बीज काफ़ी समय से चल रही गीली खांसी को आसानी से दूर कर सकते हैं, क्योंकि सरसों के बीज में सल्फर होता है जो बलगम के प्रवाह को प्रोत्साहित करता है। गीली खांसी आने पर आपको ज़्यादा कुछ नहीं, बस इतना ही करना है कि 1 कप पानी में 1 चम्मच सरसों के बीज का पाउडर डालें। बलगम या गीली खांसी या फिर कफ वाली खांसी से छुटकारा पाने के लिए इस मिश्रण को पी लें। उचित लाभ प्राप्त करने के लिए आप इस मिश्रण को दिन में 1 बार 2 से 3 दिनों के लिए सेवन कर सकते हैं। अगला उपाय है गुड़। गुड़ में एंटी एलर्जिक गुण होते हैं, जो फेफड़ों में जमा बलगम या कफ को निकालने में मददगार है। इससे खांसी में आराम मिलता है और सांस लेने में भी तकलीफ नहीं होती है। इसका उपाय करने के लिए आधी प्याज को गुड़ में मिलाकर खाएं। इसे रोज़ दिन में 3 से 4 बार खाने से कफ वाली या गीली खांसी में आराम मिलता है। अगला उपाय है हल्दी का दूध। गीली खांसी में गर्म दूध गले को हाइड्रेट करने और खांसी से राहत दिलाने में मदद करता है। यह बलगम को निकालने में भी मदद करता है। वहीं हल्दी अपने एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण गीली खांसी को ठीक करने में बहुत ही मदद करती है। खांसी को दूर करने के लिए रात में 1 गिलास दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर आप इसको ले सकते हैं। जब तक खांसी पूरी तरह से ठीक ना हो जाए तब तक आप इसको रोज़ पिए। अगला उपाय है प्याज। प्याज खांसी दूर करने के लिए सबसे अच्छा घरेलू नुस्खा है। यह अपने आसपास के क्षेत्र में मौजूद किसी भी कीटाणु को मारने के लिए जानी जाती है। गीली खांसी के उपचार में प्याज का उपयोग करने के लिए अपने पैरों के नीचे प्याज के कुछ स्लाइस रखें और इन्हें मोजों से ढक लें। रोजाना ऐसा करने से गीली खांसी में बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल सकता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जिससे आप गीली खांसी से निजात पा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही वीडियोस हर रोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।